Palanquin Bearers by Sarojini Naidu. Today in our poem we will discuss about palanquin and its bearer. Palanquin means पालकी जो आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, और bearers जो उसे कैरी करते हैं उस पालकी को। पहले के ज़माने में इंडिया में ऐसा होता था कि जब किसी की शादी होती थी तो उसके बाद दुल्हन को उसके ससुराल पालकी में ले जाया जाता था। और यहाँ पे palanquin bearers सॉन्ग गा रहे हैं खुश होके जब वो दुल्हन को उसके ससुराल लेके जा रहे हैं। उसी को इस पोएम के थ्रू सरोजनी नायडू ने डिपिक्ट किया है। इन दिस पोएम mainly describes an old custom of Indian tradition in which a young bride would be carried to her in-laws' home in a palanquin. By palanquin bearers, this written as a folk song in which palanquin bearers feel privileged to carry the beautiful bride. So now let us discuss about the poem. There is 2 stanza given in this poem, and there is also they are following the rhyming scheme A A B B C C. In one stanza there is total number of lines is 6. Lightly, oh lightly, we bear her along. She sways like a flower in the wind of her song. She skims like a bird on the foam of a stream. She floats like a laugh from the lips of a dream. Gaily, oh gaily, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. इस पोएम के नैरेटर पैलेंक्विन बियरर्स ही हैं जो ब्राइड को कैरी कर रहे हैं पैलेंक्विन में, पालकी में। और वो कहना चाहते हैं बहुत ही आराम से हम उस ब्राइड को लेकर जा रहे हैं। वह बहुत ही लाइट वेट है, इसलिए हमें उसका वज़न नहीं महसूस हो रहा है। जैसे एक फूल की तरह वह हवा में झूल रही है और हमारे गानों के साथ वो भी झूम रही है। बेसिकली नैरेटर वांट टू से दैट दे आर नॉट फीलिंग हर वेट while carrying her, and she is moving side by side when they are carrying her in palanquin, just like the flower is moving in the wind. Next 2 lines, she skims like a bird on the foam of a stream. She floats like a laugh from the lips of a dream. बियरर्स कहना चाहते हैं जब हम उसे लेकर जा रहे हैं तो वो एक पानी की धारा में स्किम कर रही है, मूव कर रही है। जिस तरह एक चिड़िया पानी की धारा के ऊपर जो बबल्स बन जाते हैं, ऊपर पानी की धारा जब तेज जा रही हो उसे छू कर ऊपर उड़ जाती है वो चिड़िया, वैसे ही ये ब्राइड भी फील हो रही है कि ये टच करते हुए ऊपर उड़ जा रही है। जस्ट बिकॉज पैलेंक्विन में कोई भी नीचे बेस नहीं होता है, सिर्फ एक डंडे के थ्रू से पकड़ा जाता है, तो पैलेंक्विन वेव करती है, नीचे ऊपर उठती है, साइड बाय साइड जाती है। सेम वे वो ब्राइड भी उसी में उस तरह से झूम रही है क्योंकि वो बहुत ही लाइट वेट है। जब कभी हम कोई अच्छा सपना देखते हैं तो एक नेचुरल सी स्माइल हमारे फेस पर आराम से आ जाती है, वैसे ही ब्राइड भी फ्लोट कर रही है स्माइल के साथ। बेसिकली इसमें ये बताना चाह रहे हैं बियरर्स कि वो कहीं ना कहीं मिक्स फीलिंग कैरी कर रही है। वो खुश भी है, वो दुखी भी है। वो खुश इसलिए है क्योंकि वो एक न्यू लाइफ स्टार्ट करना चाह रही है, न्यू फैमिली में जा रही है, और वो दुखी इसलिए है क्योंकि वो अपनी पुरानी फैमिली को, अपनी रियल फैमिली को पीछे छोड़ के जा रही है। In these lines, they say that she is like the bird that skims on a foam of a stream, which means that a bird passes a stream skipping through the foam of a stream. And the bride resembles the bird because she is so delicate to carry. Somewhere she has mixed feeling. One side she is sad because she is leaving her parents. Another hand, she is going to start a new life, so she is also happy. Gaily, oh gaily, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. Gaily means happy or happily. Means खुशी खुशी हम गाना गाते हुए मूव कर रहे हैं पैलेंक्विन बियरर्स, और उस ब्राइड को लेकर जा रहे हैं। जैसे एक धागे में मोती होता है कीमती सा लेकिन बहुत ही हल्का, उसी तरह हम पैलेंक्विन को लेकर जा रहे हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं बहुत ही प्राउड फील कर रहे हैं कि वो एक बहुत ही कीमती से लड़की को लेके जा रहे हैं उसके ससुराल पे, जो एक नई लाइफ स्टार्ट करना चाह रही है, और उनके लिए वो बहुत कीमती है, बहुत ही हल्की है, और इसलिए उन्हें कोई वेट, उसका भार उसका महसूस नहीं हो रहा है। द पैलेंक्विन बेयरर्स से
that they are happy to carry the bride in the palanquin with pride, just as some rich woman would wear a pearl necklace around her necklace and carry. They are carrying her like a pearl on a string, since she is precious and delicate like a jewel. Second stanza. Softly, oh softly, we bear her along. She hangs like a star in the dew of our song. She springs like a beam on the brow of the tide. She falls like a tear from the eyes of a bride. Lightly, oh lightly, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. Softly, oh softly, we bear her along. She hangs like a star in the dew of our song. यहाँ पे पैलेंक्विन बियरर्स बहुत ही धीरे से सॉफ्टली ब्राइड को लेकर जा रहे हैं. वो हमारे गाने में एक स्टार की तरह हैंग कर रही है, ऐसा वह कहना चाहते हैं. बियरर्स फर्दर डिस्क्राइब द डेलिकेट ब्राइड that they carry her softly, and bride is compared to a star that is reflected in the soft dew of drops. She springs like a beam on the brow of the tide. She falls like a tear from the eyes of a bride. बियरर्स कह रहे हैं कि जैसे पानी के ऊपर जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं, आपने भी ऐसा देखा होगा, जब पानी बह रहा हो और उस पर सूर्य की किरणें डायरेक्ट पड़ रही हों तो एक रिफ्लेक्शन आता है, एक चमक आती है. तो वो चमक है, शाइन करता है. उसी तरह ब्राइड भी चमक रही है और पानी की लहरों की तरह स्प्रिंग के जैसे पैलेंक्विन पालकी जो होती है वो भी शाइन कर रही है. सेकेंड लाइन में बताया गया है कि ब्राइड मिक्स फीलिंग कैरी कर रही है. तभी उसे आंसू से कंपेयर किया गया है कि वह अपना घर छोड़ के जा रही है तो कहीं ना कहीं वह दुखी भी है. ब्राइड इज सो brightly dressed that she appears to be like a shining beam of light that is reflected from the surface of the wave. She appears to be jumping. She is so delicate that they compare her to a gentle drop of tear that falls from the eyes as she is leaving loved ones to start a new life. Last two lines. Lightly, oh lightly, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. बहुत ही आराम से ब्राइड ग्लाइड करते हुए गाते हुए जा रहे हैं और उस ब्राइड को बियर कर रहे हैं जो एक मोती की तरह हल्की और कीमती है. The palanquin bearers sing happily as they smoothly carry the palanquin bearing the bride so that she would not feel the journey stressful. They carry her along as if she were a precious jewel, means somewhere she is so lightweight that they are not feeling her weight. तो इस पोएम में सरोजनी नायडू ने बहुत ही खूबसूरती से दर्शाया है पुराने कस्टम को, जिसमें एक ब्राइड को पैलेंक्विन में ले जाया जाता है. वो बहुत ही सुंदर होती है और इसमें बियरर्स गाना गा रहे हैं खुशी के साथ उसे ले जाते हुए कि वो बहुत ही हल्की है, बहुत ही प्राउड फील कर रहे हैं, उन्हें कोई भी उसका वेट नहीं फील हो रहा है. कहीं वो फूल की तरह झूम रही है तो कभी वो एक स्माइल की तरह है, कभी आँखों से आंसू निकल रहा है. कहीं ना कहीं वो मिक्स फीलिंग लेके जा रही है. वो दुखी भी है क्योंकि वो अपना घर छोड़ के जा रही है और वो एक नई लाइफ स्टार्ट कर रही है, इस वजह से वो खुश भी है. उसे एक मोती के साथ कंपेयर किया गया है जिसमें बताया गया है कि मोती की तरह वह कीमती है और एक धागे में जिस तरह से मोती को पिरोया जाता है उसी तरह वो उतनी ही हल्की भी है. उसे सॉफ्टली और बहुत ही हल्के से लाइटली खुश होकर पैलेंक्विन बियरर्स ब्राइड को लेकर जा रहे हैं उसकी डेस्टिनेशन पे, उसके ससुराल पे. रिटन बाय सरोजनी नायडू. थैंक यू.